हेलो मिस्टर पुष्पेंद्र साहब, आपकी दीदी का कॉल आया है, कृपया फ़ोन उठा लीजिए ना। मिस्टर पुष्पेंद्र जी, प्लीज पिकअप द कॉल। आपका फ़ोन बहुत ही देर से बजे जा रहा है पुष्पेंद्र जी। अगर आपके पास 1 मिनट समय हो तो प्लीज़ फ़ोन उठाइए और बात कर लीजिए। पुष्पेंद्र भैया, प्लीज़ पिकअप द कॉल। आपके छोटे भाई का कॉल आया है पुष्पेंद्र जी, प्लीज़ फ़ोन उठाइए और बात कर लीजिए ना, प्लीज़।